गाइस मैं मानता हूं कि हर किसी को सपोर्ट करना आपके लिए संभव नहीं, पर गाइस एक छोटा क्रिएटर खून पसीने बहाकर मेहनत करता है आपका एक सपोर्ट पाने के लिए। तो प्लीज यार उसको सपोर्ट कर दो, क्योंकि वो मेहनत कर रहा भाई। आपका एक सपोर्ट उसका जिंदगी बदल सकता है मेरे भाई, तो इसके बारे में जरूर सोचना यार।